हमने गुरु आपको ही माना है, सब कुछ आपसे हमने, कलम से कलम का मतलब आपसे ही जाना। ये दिया हुआ है किसका है? मानवी का। थैंक यू मानवी। इसमें ये नीलम का है, इसमें हैप्पी टीचर डे लिखा हुआ है। इसमें भी हैप्पी टीचर डे। बच्चा अपना समय निकाल के इसको बनाने में बहुत टाइम वेस्ट कर देते, वेस्ट मार रहे, कुछ भी समझ लीजिए। डियर टीचर, यू आर द बेस्ट टीचर आई हैव एवर नाउ। थैंक यू फॉर हेल्पिंग मी टू ग्रो। थैंक यू। ये है अनन्या यार। थैंक यू अनन्या। ये दिया हुआ है, इसमें भी नेम राइट नहीं है।